वे आपके नग्न शरीर पर गर्म तार डालते, आपकी त्वचा को जला देते और इससे पहले कि आप प्रतिक्रिया कर सकें वे आपको पंखों से ढक देते जो जलती हुई त्वचा पर चिपक जाते। तर ये सिर्फ दर्दनाक नहीं था, इसे अपमानजनक भी बनाना था। आगे जो होगा उसे देखकर चौंक जाओगे। उससे पहले अगर आप भी अपने मम्मी पापा से प्यार करते हैं तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में यह वाला इमोजी जरूर भेजना। आपको दूसरों के लिए चेतावनी के रूप में शहर के माध्यम से चलने के लिए मजबूर किया जाता। कुछ ही मिनटों में तार सख्त हो जाता जिससे इसे हटाना लगभग असंभव हो जाता बिना त्वचा की परतों को फाड़े। और जबकि यह शायद आपको नहीं मारता परंतु जो जलन और संक्रमण होते वे घातक हो सकते थे।